नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। कोरोना हमारे देश में बहुत तेज से फैल रही है। देश का हालात भी बहुत नाजुक हो रहा है। इस टाइम घर में ही रहना और सुरक्षित भी रहना। कोरोना वायरस के कोई मेडिसिन और वैक्सीन अभी आविष्कार नहीं हुआ, तो हमारे हाथ में दो ही चीज बची है, एक घर में रहना और इम्यूनिटी बढ़ाना। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हमें बहुत सारे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और पानी पीना पड़ेगा। उसके साथ काढ़ा दिन में 2 बार लेना पड़ेगा। काढ़ा पीने से सिर्फ इम्यूनिटी नहीं बढ़ता, उसके साथ सर्दी, काशी, जुकाम, गले में खिसखिस, ये सारी बीमारियों से हमें छुटकारा मिलता है। डॉक्टर भी यही कहते हैं कि इस टाइम हमें काढ़ा पीना बहुत ही उपकारक होगा। तो घर में काढ़ा जरूर पिएगा, दिन में 2 बार। मैं आज आप लोगों के साथ इस काढ़े का रेसिपी शेयर करूंगी, तो इस वीडियो को फर्स्ट से लास्ट तक जरूर देखना और घर में काढ़ा 2 बार जरूर पीना। मैं यहाँ पर 4 लोगों के लिए काढ़ा बनाऊंगी, तो उसके हिसाब से मैंने इंग्रेडिएंट्स लिया। मैं यहाँ पर लिया 4 दालचीनी, उसके साथ 8 लवंग, 8 इलायची, हाफ चम्मच मेथी, तेज पत्ते 8, काले मिर्च 16, नींबू 1 और तुलसी पत्ते 20 और अदरक को मैंने छोटा छोटा पीस में काट लिया। अब हम एक मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें डालेंगे अदरक। मैं जितना अदरक लिया था वो पूरा ही इसमें डालूंगी। उसके साथ 20 तुलसी पत्ते, 4 दालचीनी, उसके साथ हाफ चम्मच मेथी पाउडर, 8 लवंग, 8 इलायची, 16 ब्लैक पेपर यानी कि काला मिर्च। अब इसको हम मिक्सी में अच्छे से ग्राइंडिंग कर लेंगे। तो हमारी मिक्सर रेडी हो गया। मैं इसको विदाउट पानी ग्राइंडिंग किया। अब मैं इंडक्शन को ऑन किया और उसमें एक बर्तन लिया। अब हम बर्तन में डालेंगे 4 कप पानी, क्योंकि मैं 4 लोगों के लिए काढ़ा बनाऊंगी। पानी अच्छे से गर्म होने के बाद अब हम उसमें तेज पत्ते डालेंगे और इसको भी थोड़ा देर गर्म करेंगे। उसके बाद अब उसमें हम पूरा मिक्सर डालेंगे और उसको थोड़ा टाइम उबालेंगे। काढ़ा पूरा उबल चुकी है, इसके मतलब हमारी काढ़ा बिल्कुल रेडी हो गया। इसका कलर भी चेंज हो गया। अब हम इंडक्शन को ऑफ कर देंगे और काढ़ा को गरम गरम सर्व करेंगे। अब हम काढ़े को छकनी के मदद से छक के इस काढ़े को गरम गरम पिएंगे। पीने का टाइम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड करेंगे। रेडी हो गए हमारे गर्मा गर्म आयुर्वेदिक काढ़े। इसको दिन में 2 बार जरूर पीना, सुबह और शाम, और अपनी सेहत का ध्यान देना। अगर आप लोगों को मेरी इस वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ढेर सारा लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। और भी अच्छा वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल आइकन को भी दबाना मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे हैप्पी। शुक्रिया।